ओके गाइस, सो लेट्स टुडे क्लासेस. ओके, सो लेट्स सी. फर्स्ट आई हैव आल्सो सम क्लिप व्हिच इज वेरी इंटरेस्टिंग. सो सी, दिस इज हाउ स्कैलॉप्स मूव. ओके, सी हाउ दे आर मूविंग. सो स्कैलॉप्स बेसिकली फ्री मूविंग एनिमल. दे आर फ्री स्विमर. दे कैन स्विम बाय ओन सेल्फ. ओके, यू कैन सी. सो दिस इज स्कैलॉप्स. They act like a clapping. They're the two walls which is act like a clapping, and they produce sound also like cut, cut, cut. Okay, as exactly as we are clapping our hand. So these are the scallops. You can see. This is the only one bivalve which move like this. So this is another clip. See how beautiful they are. Free swimmers, basically free swimmers. Okay. So it's done. So let's move to today class. So today we are going to study about brachiopods, and then we are going to solve few questions of the previous IIT jams, and we are going to see ki और क्वेश्चन और कैसे क्वेश्चंस मे बी इन फ्यूचर दे कैन आस्क. ओके, रिलेटेड टू ब्रेकियोपॉड्स ओनली. सो लेट्स स्टार्ट. सो ब्रेकियोपॉड्स, इफ यू डिवाइड द वर्ड, ओके, हमने अभी तक सभी के वर्ड्स को ब्रेक किए एंड वी गेट सम मीनिंग. ओके, सो उनके बेसिस पे दे आर गिविंग सम नेम्स लाइक पैलियोसिपोडा विच मीन्स लाइक फ्लो लाइक शेप ऑफ द फुट, एंड here trilobita which having three lobes is there, and brachiopoda which means brachio means sea arm. Okay, if you divide this word from brachio and poda, we already know poda is common, so it's foot. Okay, and brachia or lamellibranchia, you remember guys kal ki class lamellibranchia, what is different between this branchia and here brachio? Can you tell me guys the difference between this brachia and branchia? Giri Malik. So okay, no issue. So branchia is related to gills. Okay, this is the biological term. Bio wale is term ko use karte hain branchia. Branchia like eoles and जो हमारे lungs में होते, so we are going to call it as the branchia. But here brachia, she not n is there, okay? So it's a brachia and brachiopods. So brachia is word which is given for the arms and foot, which is means the arm or foot they are similar, okay? So they resemble as the foot which is having arm, and basically they are known as the lophophore, okay? If in brachiopods is brachio means the arm which is known as the lophophore, which the main function of this lophophore is the feeding and respiration, right? Respiration, they are using this lophophore for their respiration and for their feeding purpose. Okay, so that's why on the basis of lophophore we call it as the brachiopods. Clear? सो ऐसे एक यूनिक फीचर है इन एवरी ऑर्गेनिज्म. दे हैव सम यूनिक फीचर ऑन द बेसिस ऑफ दैट यूनिक करेक्टरिस्टिक दे आर गोइंग टू डिफाइन इन द सेपरेट फाइलम. ओके, फिर फाइलम में भी बहुत सारे कुछ डिफरेंस और कुछ वेराइटी उन्हें मिली, कुछ डाइवर्स वेराइटी मिली, एंड दे क्लासिफाइड ऑन द इन टू सेपरेट क्लासेस. ओके, सो पहले उन्होंने फाइलम लिया, एंड किंगडम इज हियर एनिमेलिया, राइट? सारे किंगडम क्या है, जितने भी अभी तक हमने पढ़े सारे एनिमेलिया है. एंड दिस इज द फाइलम ब्रैकियोपोड. एंड क्लासेस आर देयर टू काइंड ऑफ द क्लासेस व्हिच इज कम अंडर द ब्रैकियोपोड्स. फर्स्ट वन इज द आर्टिकुलेटा एंड सेकंड वन इज द इनआर्टिकुलेटा. ओके, सो वी विल सी दिस लेटर, बट फर्स्ट we have to focus what is brachiopods and what is unique characteristic of the brachiopods, why we classified into separate phylum. Okay, so we classified on their basis of their lophophore, which is
come from the Latin one, brachio means arm and pod means foot. Okay, so brachiopods made their appearance in the early Cambrian. Okay, early Cambrian में ही इनका appearance start हो गया था and they are going to be called as the index fossil. Okay, index fossil definition, guys, you remember? Index fossil which is having wide geographical range but they having short duration of time. Okay, ये ऐसे fossils होते हैं जो थोड़े से time के लिए, like short duration में इनका abundance are very much higher. Okay, वो particular area, particular strata और particular zone में they are going to abundance their growth or their the number of their kind of particular species are going to very much higher because having less predation is there, they having favorable condition. Okay, so that kind of the fossil is known as index fossil, which is very unique for that particular bed. So brachiopoda is unique, or you can say a particular index fossil to indicate Paleozoic era. Okay, so ये Paleozoic era को basically बताता है. So that's why this is called as the index fossil for the Paleozoic era. So this is already asked question in IIT exam. Okay, I think I already solved this question when we are going to study about the index fossil, right? So this is all about the brachiopods. Basic classification of brachiopods. The brachiopods is classified into two: articulata and inarticulata. Okay. So just for right now, we can see articulata is the kind of brachiopods where the hinge, जहां पे अभी हमने बाइवॉल्व्स में देखा, दिस एरिया इज नोन एज हिंज. ओके, दिस एरिया इज नोन एज हिंज वेयर टू वॉल्स आर अटैच. ओके, ये हिंज या ऐसा एरिया जहां पे दो वॉल्स का अटैचमेंट होता है, राइट? सो इन दिस आर्टिकुलेटा हिंज, यहाँ पे हिंज वर्ड इज गोइंग टू बी यूज. ओके, हिंज वर्ड इज हियर ऑल्सो गोइंग टू बी यूज बिकॉज इट इज द जोन और इट इज द एरिया वेयर टू प्लेट्स आर गोइंग टू बी अटैच. So, ये अटैचमेंट कैसे हुआ? By teeth and socket. Okay? Suppose आप अगर नमस्ते वाला हैंड को पोज ऐसा करोगे तो जैसे अगर शेक करते हैं तो कैसे एक के अंदर एक फिंगर जाती है, राइट? तो ऐसे क्या करते हैं, एग्जैक्टली ऐसे फिंगर्स एंड अनदर हैंड का फिंगर्स. ओके, सो दे आर गोइंग टू अटैच, आर जैसे हमारा हाथ आपस में अटैच होता है, एग्जैक्टली दे आर गोइंग टू सेट, और यहाँ पे सेट होते हैं. सो दे आर गोइंग टू सेट ऑन द बेसिस ऑफ द टीथ एंड सॉकेट. सो ये हमारा टीथ है एंड दिस वन एरिया वेयर द टीथ इज गोइंग टू फिक्स्ड. ओके, सपोज दिस इज द होलो एरिया. ओके, दिस पार्ट, दिस सेल हैविंग दिस काइंड ऑफ होलो एरिया, एंड लेट मी चेंज द कलर नाउ, इट मे बी क्लियर टू यू. एंड दिस एरिया इज टीथ. नाउ दिस टीथ इज गोइंग टू फिक्स इन दिस होलो एरिया. ओके, तो ये कैसे बिल्कुल एक ज्वाइंट हो जाएगा. दे आर टू सेपरेट वॉल्व आर ज्वाइंट टूगेदर बाय देयर टीथ और हैविंग सॉकेट इज देयर. ओके, सो दिस वन इज द कॉल आर्टिकुलेटा. बट इन द केस ऑफ इनआर्टिकुलेटा, दे आर गोइंग टू अटैच और गोइंग टू ज्वाइन और रीयूनाइट बाय द मसल्स. ओके, मसल्स एंड अनदर वन इज द मेंटल. मेंटल बेसिकली सॉफ्ट पार्ट ऑफ द ऑर्गेनिज्म. ओके, अगर मेंटल जो भी लिविंग ऑर्गेनिज्म के जो मटेरियल है, सॉफ्ट मटेरियल है, दे आर कॉल्ड एज द मेंटल. ओके, तो दे आर जस्ट गोइंग टू दिस टू वॉल्स हियर आर गोइंग टू अटैच विद द मसल्स. सो ये मसल काफी स्ट्रांग होंगे, ऑब्वियसली काफी कॉम्प्लेक्स होंगे, ऑब्वियसली बिकॉज दे आर गोइंग हैविंग अ ग्रेट फंक्शन, राइट? इन्होंने दो वॉल्स को अटैच किया तो इट्स शुड हैविंग वेरी स्ट्रांग काइंड ऑफ मसल. ओके, सो ये डिफरेंस है, वेरी सिंपल. आर्टिकुलेटा में क्या होता है, बाय द टीथ एंड सॉकेट दे आर गोइंग टू जॉइन टू वॉल. बट इन केस ऑफ इनआर्टिकुलेटा, सो दे द टू वॉल्स आर जॉइंट टुगेदर बाय हिंज. सॉरी, दीज आर द वॉल जॉइंट टुगेदर बाय मसल्स एंड द मेंटल. ओके, सो लेट्स सी इन दिस इमेज, दिस इज द वन ऑफ द ब्रैकियोपॉड्स. ओके, so you can see this is the one wall. Okay, and just opposite to it there is the second wall. So these two walls attach here from the hinge line. Okay, and hinge is quite straight. Okay, so there is a classification based on the hinge line also.
we will see a letter, but just see this is the kind of brachiopod and how it's look. And bivalve will look like two plates, two valve is there, okay, kind of like this. So one valve and two valve, and here also there is two valve. This is also, you can say these are also have bivalve. Bivalve means basically they are having two valve. See, one valve and just behind it two valve, okay. So they are also having bivalve, but there is a great difference between brachiopods and bivalves, okay. So brachiopods are the most abundant and most diverse marine. And one more important thing here, because bivalve is also most marine organism, right? But here they are basically sessile. So guys, can you tell me what is sessile? You remember what is sessile? Sessile means, guys, any organism which live or which attach on the bottom of the sea floor, okay? वो अटैच है किसी ने किसी वे में, चाहे वो थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर से अटैच हो या उनका वॉल्व जैसे स्टिक हो या सीमेंटेड हो उनका वॉल्व इस सेडिमेंट्स में, राइट? बेसिकली दे आर गोइंग टू स्टेबल, वो किसी एक पर्टिकुलर जगह पे, लाइक अभी हमने देखा स्कैलॉप्स, दे आर फ्री मूविंग बट दे आर ऑल्सो बेंथिक. दिस इज द सी फ्लोर. इन दिस यू कैन सी दिस इज द सी फ्लोर, बॉटम ऑफ द सी, बट दे आर एट द सर्फेस ऑफ द बॉटम, ओके. एंड दे आर just the difference between bivalve and brachiopods is there, they are attached with the surface, okay? So they are going to attach, that's why it's called sessile. So sessile invertebrate, obviously, and they are going to most abundant, or you can say first appearance in the Cambrian, and they are going to be appear in the Paleozoic era, okay? So brachiopod originated in early Cambrian, we already see. And diversify, you can say acme. Acme kya tha, guys? Just abundance. Unka bahut zyada abundance kab ho gaya? Ordovician mein. See? Ordovician, okay? Brachiopods, again, having two valves. Two valves, hinge cell enclose their soft body, exactly same as the bivalve. Okay? So, brachiopods are, now this one is the difference. Difference between bivalves and brachiopods. So brachiopods are equilateral and unequal valve, means the valve are not in equal, okay? Equal shape and size are, they are difference, okay? But bivalve are they having same kind of cell is there, they are quite similar one. But in the case of brachiopods, they are inequivalve. Means they are, the valve is not equal in nature, and they are equilateral. Equilateral, equal, say, you can understand equal or lateral like this, okay, lateral. So if you can divide this from the lateral, we get mirror plane, okay, mirror image. But in the case of bivalve, just scenario is just opposite, okay. Bivalve mein kya ho raha hai, the cells are, or not cell, we call it valve, okay? Valves are equal, but it's inequilateral, okay? Just opposite. Agar aapko brachiopods yaad hai, to aap bivalves ko just opposite karke likh sakte ho. Agar bivalve yaad hai, to just opposite, it's brachiopods, okay? Easy. Equilateral. What is inequilateral? Inequilateral, अगर हम ये दो वॉल को सेपरेट करें तो दे आर नॉट गोइंग टू डिवाइड अ सेम वन, ओके? लाइक इक्वल, इक्विलेटरल नहीं कर सकते. अभी हम इनका क्लासिफिकेशन, वी आर हैविंग अ चार्ट, हम उसमें देखेंगे, ओके? सो जस्ट सी, फोकस ऑन द ब्रैकियोपोड्स. जस्ट इक्विलेटरल एंड अनइक्विवॉल्व मीन्स इन the valve is not having equal shape. You can see this valve is quite larger, okay? Ek valve chota dikh raha hai aur aapko ek valve bada dikh raha hai. See, they are not equal in shape. So brachiopod is invertebrate, phylum brachiopod, we already see, ye sare point dekh liye. They have a cell with two valves, yes, closing each other, close karte hain yahan pe, yes, larger
वन वॉल्व इज लार्जर देन अदर, यू कैन सी एक वॉल्व इज द बिगर देन अनदर वॉल्व. लार्जर वॉल्व हैव अ होल कॉल्ड पेडिकल फोरा मेंस. ओके, जो बड़ा वॉल्व है, सपोज इन अनदर लाइक दिस, दिस वन इज द लार्जर वन एंड यहाँ पे जस्ट अपोज सेकेंड वन इज क्वाइट स्मॉलर. ओके, एंड हियर लार्जर वन के साइड देयर इज अ पेडिकल होलो फॉर द ग्रोथ ऑफ द पेडिकल. दे आर हैविंग अ होलो काइंड ऑफ एरिया विच इज नोन एज द फोरामेन. ओके, हेंस द नेम इज कॉल्ड एज द पेडिकल. सो बड़े वाले वॉल्व को हम बोलते हैं पेडिकल. अभी और क्लियर होगा गाइस, डोंट वरी अगर अब समझ में नहीं आ रहा है तो, बिकॉज ब्रैकियोपोड इज क्वाइट कॉम्प्लिकेटेड. ओके, वी हैव टू रिमेम्बर मेनी थिंग्स, सो डोंट वरी, डोंट पैनिक. अभी ब्रैकियोपोड के सारे वॉल्व को वी आर गोइंग टू सी डीपली. ओके, स्मॉलर वन इज नोन एज द ब्रैकियल वॉल. यस मैम, बेचेल मींस मूवमेंट. ब्रैकियल, ब्रैकियल मींस आर्म. नहीं मैम, भेजेल सेसाइल, भेजेल सेसाइल. ओके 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 ओके, सेसाइल वेगियल. ओके, सो सेसाइल बेसिकली अटैच, वेगाइल मींस दे आर फ्रीली, दे कैन मूव बट बॉटम सरफेस. ओके, यू आर टॉकिंग सेसाइल और वेगियल, दिस वन ना? यस मैम. ओके ओके, सेसाइल मींस दे आर अटैच. अगर ये किसी बॉटम सरफेस पे, दे आर गोइंग टू अटैच विथ थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर. ओके, जैसे हमने बाइवॉल में क्या देखा था, क्या था अटैचमेंट के लिए, बाइसल्स. ओके, एंड विच इज हैविंग जनरली बाय माइटलस. माइटलस क्या था, अपने आप को एक बाइसल से अटैच किया था, बिकॉज बाइवॉल हैविंग काइंड ऑफ वेरिएशन इज देयर. ओके, बट हियर ब्रैकियोपोड्स मोस्टली सेसाइल इन नेचर. वी आर मोस्टली नॉट एग्जैक्टली कह सकते हैं, क्योंकि एक्सेप्शन केस हर जगह है, राइट? सो मोस्टली दे आर सेसाइल, दे आर गोइंग टू अटैच. सेसाइल मतलब कि जस्ट यू कैन अंडरस्टैंड कि वो अटैच है किसी बॉटम फ्लोर से. ओके, एंड वेगाइल जनरली वो बॉटम पे हैं, बट दे कैन फ्रीली मूव. अभी आपने स्कैलॉप्स में देखा, दे आर नॉट अपर सरफेस. अगर ये पूरा ओशियन का वॉटर लेवल है, बट यहाँ पे आपको वो स्कैलॉप्स और कुछ जो भी बाइवॉल्व्स है यू कैन सी एट द बॉटम. उसमें भी हमने देखा था एक ईपी फॉर्म, फिर पार्शियल सेमी. ओके, सेमी सेमी पिलेजिक, एंड डेप्थ वन क्या था हमारा, इनफॉर्नल. ओके, जो बहुत डेप्थ पे मिल रहे हैं. सो यू कैन सी वेराइटीज देयर. वेगाइल जनरली फ्री होते हैं. ओके, बट एक्सेप्शन केस इज हियर बाइसल, दे हैविंग थ्रेड लाइक स्ट्रक्चर विच इज गोइंग टू अटैच फ्रॉम द सबस्ट्रेटम. ओके, क्लियर क्लियर गिरी? Your doubt is vagal, okay? Okay. So we are going to see the different kind of valve is there. So let's see more by image also. Okay, image se zyada clear hoga. So this is some basic morphology feature which is not very much important because this one is from the biological classes. Okay, just this point is important. They having bilateral symmetry, okay, and they having lopophore. Lopophore is quite unique characteristic of the brachiopods. Okay, so these two are the very much important. So you can see one question is asked from this slide. Okay, very very important. This one's lingula. Lingula is basically living fossil. Living fossil. If question is asked, ki give the example or you have to choose anyone. बहुत सारे option दिए गए हों कि which one is the living fossil of brachiopods. Okay, so the question can be asked like this ki living living brachiopods. So example is lingula. Okay, lingula. And what is living? Oh, living fossil, living fossils of brachiopods, sorry. Okay, you add here. Okay, living fossils of brachiopods. So what is living fossils? Let see.
सो बेसिकली लिविंग फॉसिल्स आर द फॉसिल्स विच फॉर्म फ्रॉम द एंशियंट, ओके, एंशियंट लोग पास्ट हिस्ट्री में थे, अप टू प्रेजेंट दे हैविंग शोइंग नो चेंज इन देयर मॉर्फोलॉजिकल फीचर्स, ओके, उनके जो करेक्टरिस्टिक हैं वो दे आर स्टिल एज इट इज जो प्रिमिटिव पास्ट में थे. दैट्स व्हाई दे आर कॉल्ड एज द लिविंग, लाइक दे आर स्टिल लिविंग एज देयर ओन वे, ओके, जैसे थे वो आज भी वैसे ही हैं. इजी गाइड समझ में आ गया. सपोज ये एक ब्रैकियोपोड्स है, दिस वन इज द लिंगुला, इट्स हैविंग काइंड ऑफ दिस वन इज द लोपोफोर, सॉरी दिस वन इज द पेडिकल, ओके, पेडिकल विच इज गोइंग टू अटैच थ्रू द सेडिमेंट्स, ओके, सो दे आर गोइंग टू अटैच विद द सेडिमेंट्स एंड दे आर प्रिमिटिव. अगर हम पास कैम्ब्रियम टाइम में भी देखे और या पैलियोजोइक एरा में देखे तो उस टाइम भी लिंगुला ऐसे ही थे, और आज के भी टाइम में जो हमें लिंगुला मिल रहे हैं वो भी आज भी ऐसे ही हैं, ओके, दे मे डोंट शो मोर वेरिएशन, मे बी थोड़े बहुत चेंजेस आ जाए बिकॉज क्लाइमेट इज चेंज, हैबिटेशन इज चेंज, ओके, बट दे डोंट शो मोर वेरिएशन, ओके, बहुत ज्यादा डाइवर्सिटी उनमें नहीं आई है, दे आर स्टिल सेम. So let's write definition also because this one is very much important. And Ginkgo is also one of the living fossils. Okay, Ginkgo. Sorry, fossils which range from ancient time up to present day. Without any changes, okay, in their primitive characters. Is known as living fossils. I repeat once again, the fossils which range from the ancient time up to the present day without any changes in their primitive structure. Okay, जो उनके past में structure थे basically वो morphological, external, कुछ भी हो, जो भी characteristic थे या जो भी features थे, they are still same as it is. Okay, so example is the lingula. Guys, you note down, done. Yes, ma'am. Yes, ma'am. Okay. And yeah, bivalve mein I forgot to tell you one more. Trigona, nahi, sorry. Tridecana, okay? Tridecana basically largest bivalve. Largest bivalve, okay? Tridecana, this one is also important to know. Tridecana largest hai, and they are kind of बहुत बड़े होते हैं, ओके, दे आर जाइंट, जाइंट इन नेचर, बहुत बड़े होते हैं. सो ट्राइडेकाना इज लार्जेस्ट बाइवॉल्व. एंड यूनियो फ्रेश वॉटर, वो फ्रेश वॉटर में मिलते हैं, ओके, दीज आर दी सम फ्यू इंपॉर्टेंट पॉइंट्स. एंड ऑयस्टर, ऑयस्टर क्या होता है गाइस, जो पर्ल होते हैं ना, दे आर प्रोड्यूस बाय द ऑयस्टर, ओके, जो पर्ल शीप में ऐसे होते हैं ना, पर्ल, पर्ल मीन्स मोती, काइंड ऑफ बीच में होते हैं, सेंटर में, सो दे आर प्रोड्यूस बाय द ऑयस्टर, ओके. सो लेट्स move next. So now we have to focus what kind of valve is there most important. You can see in this image also there are two valve. We already see here inside view, you can see clearly, okay, this is one valve which is quite larger, okay, and this is second valve which is smaller in nature.
So I have to take new slide. See, if we draw like this, this is one valve, and here this is second valve. Okay, not like that much curve. Okay, so this smaller valve is known as dorsal, and this larger valve is known as ventral. Okay, ventral. So जो ventral valve है हमारा, which one is larger, and here this is also known as pedicle valve. So why we call it as the pedicle valve? Because pedicle valve are generally you can say stalk. Okay, this one is the fibrous stalk or fibrous rod like structure. Okay, rod like structure. Which attached to the surface. Okay, through the pedicle it's attached to the surface. Suppose ये pedicle है ऐसे, और ये हमारा floor है, उससे attach है. Okay, so this ventral wall having pedicle wall, and the dorsal wall having brachial, not an, okay, brachial wall, and brachial wall having lopophore, which this is very important, lopophore. Okay, and the use of lopophore for feeding, for respiration, for locomotion. Okay, so remember, dorsal wall is smaller one and ventral wall is quite larger. Okay, and this one ventral wall having pedicle wall, and pedicle wall is attached to the substratum, and this dorsal wall having smaller in nature. This green plate is the dorsal. Okay, so ventral larger than dorsal. Okay, and ventral you can just see pedicle, and here lopophore or brachial. Okay, you can remember also like this. This ventral one is the larger one, dorsal one is the smaller one, and they are having brachial wall and lopophore, and pedicle wall which is fibrous rod like structure which is going to attach to the surface. Okay, so ye pedicle, ab samajh mein aaya guys ki sessile kyun hai? Because they are going to attach. Ye surface hai, bottom hai, bilkul earth ka bottom hai, like earth ka ocean ka bottom hai, and they are going to attach with the substratum. Guys, this is done. Yes ma'am. Okay, so let's see this image. Okay, you can see clearly, this is image of the, here the exterior part, here the internal part. You can see again here ventral, which is known as the pedicle wall, because they having pedicle. See, yahan se pedicle attach hai. Okay, and jahan se, yes, one more important, jahan se pedicle nikal raha hai. Okay, you can see this is the pedicle here, so its area is known as posterior. Okay, posterior side, and just opposite to it is the anterior. So agar aise aap floor pe jate ho, ocean floor pe, aur aapko dikhta hai, to you can just name their by looking their morphology, ki posterior side should be attached to the bottom of the layer, and just opposite to it is the anterior, and the larger valve is known as the ventral, and the dorsal valve is the smaller one, and they having brachial, which is लोपोफोर. सो लोपोफोर यहां से निकलेगा समवेयर एनी फ्रॉम इन दिस पार्ट. ओके, लोपोफोर विच यू कैन सी हियर, लोपोफोर, दिस वन इज द लोपोफोर.
ओ स्पेलिंग ऑफ लोफो है, ओके यू कैन करेक्ट. एवरीवेयर आई राइट LOPO, ओके H इज मिसिंग देयर, सो लोपोफोर इज स्पेलिंग, प्लीज करेक्ट. ओके सो दीज आर द लोपोफोर विच इज एट द ब्रैकियल वॉल्व, एंड ब्रैकियल वॉल्व यू कैन सी यहां से सपोज यहां से निकल रहा है, सो दे आर गोइंग टू एक्सचेंज, एंड वॉट दे आर गोइंग टू एक्सचेंज, वॉटर और फूड. दैट्स वाई लोपोफोर आर फॉर द फीडिंग, ओके फीडिंग उनके भोजन के लिए बहुत जरूरी है. ओके सो यहाँ से फूड जो भी है फिल्टर जो भी वाटर में मौजूद है ऑक्सीजन और सम काइंड ऑफ द ऑर्गेनिक मटेरियल दे आर गोइंग टू फीड फ्रॉम देयर लोपोफोर. ओके एंड ब्रैकियल हियर पेडिकल विच इज गोइंग टू अटैच. ओके सो बिगर वन हैविंग पेडिकल एंड स्मॉलर वन इज हैविंग ब्रैकियल वॉल. क्लियर गाइस? एंड दिस इज पेडिकल ओपनिंग. मेन जो हमारे पॉइंट्स हैं जितने भी क्लासिफिकेशन है दे आर गोइंग टू बेस ऑन देयर पेडिकल ओपनिंग. ओके दिस वन इज इम्पोर्टेंट. एंड इन दिस स्लाइड यू हैव टू जस्ट रिमेम्बर देयर आर इज टू काइंड ऑफ वॉल. फर्स्ट वन इज द वेंट्रल, सेकेंड वन इज डॉर्सल. लार्जर वन इज द वेंट्रल, स्मॉलर वन इज द डॉर्सल. ओके दैट्स इट. एंड यू हैव टू रिमेम्बर ब्रैकियो वॉल से हमारा लोपोफोर निकलता है एंड पेडिकल वॉल से पेडिकल निकलेगा, ब्रैकियल वॉल से लोपोफोर निकलेगा. जस्ट क्लियर? एंड दिस एरिया इज नोन एज हिंज. ओके सो क्लियर? एंड नाउ यू कैन सी डेफिनेशंस. सो द वॉल्व आर द मोस्ट ऑफ द पेलिसिपोडा माइनर इमेज, दिस वन इज नॉट इम्पोर्टेंट हियर. लेट सी लार्जर वॉल्व इज द वेंट्रल और पेडिकल वॉल्व. वी सी इफ यू वॉन्ट टू राइट द डेफिनेशन यू कैन राइट डाउन. ओके स्मॉलर वॉल्व इज नोन एज डॉर्सल वॉल्व विच इज ऑल्सो कॉल्ड एज द ब्रैकियल वॉल्व. एंड टीथ, नाउ कम टू द टीथ. टीथ इज द आर्टिकुलेट अकर ऑन द वेंट्रल वॉल, वेरी मच इम्पोर्टेंट. ओके इफ इट्स कैन आस्क कि टीथ हमारा कौन से वॉल पे है, वेंट्रल वॉल पे है कि डॉर्सल वॉल पे है, सो यू कैन रिमेम्बर टीथ. ओके यहाँ पे हमें मिलेगा टीथ. टीथ इज द एट द वेंट्रल वॉल एंड डॉर्सल वॉल पे व्हाट वी गेट सॉकेट. ओके वी गेट सॉकेट. सो द टीथ आर आर्टिकुलेटेड अकर एट द वेंट्रल वॉल, क्लियर, एंड सॉकेट इज ऑन द डॉर्सल वॉल. सो पोस्टेरियर साइड, पोस्टेरियर जस्ट हियर, दिस वन इज द पोस्टेरियर. जहाँ सी दिस इज पेडिकल ओपनिंग, यू कैन सी क्लियरली दिस इज द पेडिकल ओपनिंग फ्रॉम वेयर द पेडिकल इज गोइंग टू आउटवर्ड. ओके यहाँ से पेडिकल निकला और विच इज गोइंग टू अटैच टू द सबस्ट्रेटम. सो अभी ये फॉसिल ये अभी हमें ऐसे मिला है विच इज नॉट गोइंग टू अटैच विद द सर्फेस एट ऑल. सो आप यू कैन सी दिस इज द ओपनिंग एरिया विच इज शोइंग कि यहाँ से पेडिकल की ग्रोथ हुई थी. ओके सो दिस एरिया इज नोन एज पोस्टेरियर, अपोजिट टू इट एंटीरियर. ओके तो पोस्टेरियर सर्कुलर ओपनिंग ऑफ पेडिकल और पेडिकल फोरामेंस ऑलवेज एट द वेंट्रल वॉल. ओके दिस वन इज अगेन वेरी मच इम्पोर्टेंट. क्वेश्चन कैन बी आस्क्ड कि जो हमारा पेडिकल है या फोरामेन है, फोरामेन व्हाट इज फोरामेन, फोरामेन इज द सर्कुलर ओपनिंग. ओके see this is the circular opening, if I erase it you can clearly see this is the circular opening. Okay so this sir sorry so the circular opening for the pedicle is known as the pedicle foramen. Okay or it should be always at the ventral valve. So you can add one more thing is here, ventral mein what we get pedicle foramen. Foramen, okay. Foramen, and what is pedicle foramen? So it is the circular opening, okay. Circular opening. So this is ventral one, which is larger one. And now. So it is always at the ventral valve and this is called the margin where valve is hinged. Okay, यहाँ से ही valve, this one is the hinge area. यहीं से valve hinged होता है. Hinge मतलब joint होता है. Okay,
So opposite margin anterior we already see, unlike Pelecypoda, Brachiopoda, उनके जैसे ये नहीं है, okay? So you have to remember till here. Clear guys? Any doubt? Giri No, Malik, ma'am. any doubt? No, ma'am. Okay. So you can see these two images. Again, same thing is written here. Larger one is ventral or pedicle. Smaller is dorsal and brachial. So this one is the from PC Jain book. Okay. So this one is the posterior. No, this one is from, not from PC Jain. Sorry. So this is the posterior, just opposite to it. यहाँ से pedicle valve निकला था, okay? So pedicle, ventral valve and brachial dorsal valve. And now again here hinge line. You can see this is the hinge line, okay? And this is hinge line. So here hinge line is quite straight. You can see quite straight, not totally straight, but you can see quite straight. And here hinge line is the curve one, okay? So on the basis of this, we also classify into two kind of the brachiopod is there where hinge is quite straight, and here the hinge is quite a curve in nature, okay? So this is done, and now you can see another image of the same. Here the pedicle and ventral and dorsal and brachial valve is here, and this one is smaller one is the again here brachial valve, and larger one is this one which is having foramen, which is also known as pedicle foramen, which is foramen found on the pedicle valve, okay? And beak, what is beak? Beak is the pointing, okay? So ye pointing area is known as beak. So this is same similar one. So we have to see some definitions. We already see what is brachial valve, foramens is the hole of pedicle valve through which pedicle passes, okay? ऐसा है जो हमारा ये वेंट्रल वॉल है, यहाँ से ही जो पेडिकल था वो निकला था, ओके? सो दिस इज काइंड ऑफ सर्कुलर एरिया और सर्कुलर होल, ओके? लोपोफोर क्या है? लोपोफोर इज द लार्ज सीलिएटेड, सीलिएटेड यू कैन सी काइंड ऑफ लाइक दिस फिंगर लाइक, ओके? सीलिएटेड इंटरनल फीडिंग ऑर्गन, ये इंटरनल होते हैं, दे आर सॉफ्ट पार्ट ऑफ द ऑर्गेनिज्म, सो दे आर इंटरनल. So they compose pair of tentacles and bearing arms. You just remember lopophore is used for feeding and respiration. So that's why this one is the having main function for their surviving. Okay. Pedicle is stalk-like or rod-like structure which attached to the surface. You can already see pedicle valve. देख लिया pedicle valve कहाँ मिलता है? Ventral side पे. And where the pedicle going to be formed? Or and then attached to the surface known as pedicle valve. Now this two one is very much important. We see puncate, or you can say puncate, whatever. So it is basically perforation in the cell wall. Perforation, like it is the quite anticline, okay? Anticline or syncline, guys, you know, fold mein, okay? Anticline, syncline. This one is the sink line and this one is the anticline, okay? Anticline, which is like crest part, and trough is the sink line, which is having sink basin like structure, or you can say just sinking, just trough is there, okay? So this area is known as the sulcate. This depression zone, you can remember sulcate, S for sink line, or sink line kaisa hota hai? Depression or sinking, okay? Sinking, basin, you can just remember, okay? So sulcate jo bhi depression zone hoga, usko hum bolenge sulcate. And puncate bolenge jo basically in perforation or anticline structure, okay? Jo just you can say crest part ho. So this is called punctate or sulcate, basically kind of depression. So ye hame kahan dekhne ko milenge? Let's see, okay? So if we see just side view,
अगर ब्रैकियोपोड को अभी हम ऐसे सामने से देख रहे हैं, बट व्हाट हैपन इफ वी सी फ्रॉम हियर, ओके यहां से देखेंगे, ओके दिस इज द पोस्टेरियर साइड, बट व्हाट हैपन इफ वी सी फ्रॉम एंटीरियर, सो वी सी दिस काइंड ऑफ एरिया, ओके लाइक दिस. सो दिस इज सल्केट. सी ये सल्केशन है, राइट, डिप्रेशन है, एंड दिस वन इज द प्लाइकेट, ओके ये उठा हुआ पोजिशन है, राइट, एंड दिस वन एरिया इज सल्केट, ओके सल्कस यू ऑल्सो कैन कॉल सल्कस. सो सल्कस यहाँ पे अगर देखोगे तो दिस डिप्रेशन इज हियर, अगर इस साइड से देखोगे तो दिस वन इज द सल्कस, ओके एंड दिस आर गोइंग टू सी ऑन द वेंट्रल साइड, ओके वेंट्रल प्लेट में दिखेगा जनरली. क्लियर गाइस? सो यू कैन से व्हाट इज कॉमिश्योर. कॉमिश्योर इज द लाइन ऑफ कॉन्टेक्ट बिटवीन टू वॉल्व. अगर ये एक वॉल्व है और ये दूसरा वॉल्व है, ओके यहाँ पे जस्ट हियर यू कैन सी इफ दे अटैच देयर कॉन्टेक्ट बिटवीन टू वॉल्व इज नोन एज कॉमिश्योर. कॉमिश्योर यू कैन रिमेम्बर, ये हमेशा बाई वॉल्व में आएगा, ओके सॉरी ब्रैकियोपोड में आएगा. एंड कॉमिश्योर यू कैन ऑल्सो इन बाई वॉल्व इज देयर, बट द मोर क्लासिफिकेशन ऑफ सल्केट और पेलिकेशन लाइक दीज आर कमिंग अंडर द ब्रैकियोपोड्स ओनली, ओके प्लाइकेशन और पंकेट द बोथ सेम थिंग, ओके दिस वन प्लाइकेशन और सल्केशन, ओके सो हियर कॉमिश्योर जस्ट अपोजिट. यहाँ पे अगर आप बाई वॉल्व को साइड इमेज देखोगे तो दो वॉल्व कैसे अटैच है, राइट, इनकी जो कॉन्टेक्ट है बिटवीन दिस टू वॉल्व इज नोन एज कॉमिश्योर. क्लियर? अब ये कैसे होते हैं, इट मे बी स्मूथ और कॉम्प्लिकेटेड बाई दी प्लाइकेशंस. सो मेजर फोल्ड लाइक स्ट्रक्चर, फोल्ड लाइक स्ट्रक्चर जैसे फोल्ड हो गया ना, यू कैन सी क्लियरली दीज आर दी फोल्ड लाइक स्ट्रक्चर. फोल्ड में क्या होता है कि कंप्रेशन लगता है, कोई स्ट्रेट चीज है कंप्रेशन लगा तो दे आर गोइंग टू फोल्ड, ओके ऐसे. सो यू कैन से यू हैविंग अ फोल्ड लाइक स्ट्रक्चर, जिगजैग काइंड ऑफ स्ट्रक्चर इज देयर, ओके सो दिस डिप्रेशन जोन इज नोन एज सल्कस एंड जस्ट विच इज फोल्डेड स्ट्रक्चर, विच इज क्रेस्ट ऑफ द स्ट्रक्चर, और यू कैन से विच इज एंटीक्लाइनल इन नेचर इज नोन एज दी पंकेट और प्लाइकेशंस, ओके सी दीज स्ट्रक्चर दीज सेल्स आर हियर प्लाइकेशन एंड दिस डिप्रेशन जोन इज नोन एज दी दिस डिप्रेशन जोन इज नोन एज दी सल्कस, ओके सो दिस इज ऑन द बेसिस ऑफ कॉन्टेक्ट बिटवीन टू वॉल्व. जब दो वॉल्व किसी से अटैच होते हैं तो ये कैसे दिखते हैं, ओके गिरी एंड मलिक आप लोगों ने ये क्लास में पढ़ा है, कॉलेज में ये चीज पढ़ी है गाइस, प्लीज आंसर. नो मैम, एंड व्हाट अबाउट यू मलिक, आपने पढ़ा है ये सारी चीजें? नो मैम, ओके ओके अभी पढ़ाया नहीं है या मे बी इन फ्यूचर यू आर गोइंग टू स्टडी दिस थिंग? सिलेबस में है, राइट? यस मैम, लेकिन पढ़ा गया था, लेकिन ये बात छूट गया था। ओके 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 नो वरी, बट यू हैव टू रिमेम्बर दिस थिंग ऑल्सो, ओके सो लेट सी इनके बेसिस पे कैसे डिवीजन हुए, राइट, सो दे आर मेनी क्लासिफिकेशन यू कैन सी. बाई बाई मीन्स गाइज वेरी इजी, टू यूनी मीन्स गाइज वन, ओके रेक्टी यू कैन से जस्ट नो वन, जस्ट रेक्टिंग रेक्टी मीन्स स्ट्रेट विदाउट एनी इरेगुलरिटी, यूनी अगेन वन एंड टू, ओके सो सल्केट क्या था हमारा, डिप्रेशन. तो यू कैन सी यहाँ पे दो डिप्रेशन है कि नहीं, कैन यू सी हियर टू डिप्रेशन, दैट्स वाई इट्स कॉल्ड एज दी बाइसल्केट, ओके एक डिप्रेशन एंड अनदर डिप्रेशन, ओके सो अगर प्लाइकेशन पूछा जाए तो यहाँ पे तो सिर्फ एक ही प्लाइकेशन है, ओके बट सल्केशन इज टू, ओके एक दो, सो एक दो दैट्स वाई दिस इज नोन एज दी बाइसल्केट. एंड यूनिसल्केट यू कैन सी क्लियरली सी देयर इज दी वन सल्केट, ओके ये एक ही है डिप्रेशन यू शेप्ड, ओके एंड रेक्टिलिनियर क्वाइट स्ट्रेट विथ नो इरेगुलरिटी, ओके
नो इरेगुलरिटी, इसमें जस्ट सिंपल स्ट्रेट लाइन. ओके, सो दिस वन इज द रेक्टी मार्जिनेट. रेक्टी मार्जिनेट जस्ट स्ट्रेट मार्जिन इज देयर. ये जो दो वॉल्व है इनके बीच की जो अटैचमेंट है दे आर दी स्ट्रेट, एंड ये दो वॉल्व की जो अटैचमेंट है दे आर गोइंग टू बी यूनि सल्केट. यहाँ पे एक सल्केट है. ओके, एंड यूनि प्लाइकेट जस्ट वन वन फोल्ड इज देयर. ओके, वन एंटिक लाइन इज देयर, एंड हियर बाई प्लाइकेट टू एंटिक लाइन. ओके, दो एंटिक लाइन है, एंड इन बिटवीन टू एंटिक लाइन देयर इज दी वन सल्केट. ओके, सो दिस इज क्लियर. एंड मल्टीप्लाइकेट मतलब बहुत सारे प्लाइकेट, दिस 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 दिस. ओके, सो दे आर हैविंग मल्टीप्लाइकेट लाइक दिस. इजी गाइस, बहुत इजी है. जस्ट यू हैव टू रिमेम्बर दिस काइंड ऑफ द क्लासिफिकेशन. बाइसल्फेट, बाइसल्केट एंड यूनिप्लाइकेट ऑल आर कम अंडर द ब्रैकियोपोड्स, एंड वेयर वी गेट दिस काइंड ऑफ स्ट्रक्चर और दिस काइंड ऑफ मॉर्फोलॉजी वी गेट एट द कॉमिश्योर लाइन. ओके, कॉमिश्योर लाइन, एंड कॉमिश्योर लाइन इज दी. हाँ यस, मैम इन इनी सर्कुलर देयर इज टू प्लिकेट हियर दिस वन फर्स्ट सेकेंड थर्ड यू आर टॉकिंग अबाउट विच वन. यूनिस यूनिस सर्कुलर वो सेकंड वन ओके ओके, नो यू आर सेइंग वन सर्किट इज देयर. सी, इस वन ये सर्कुलर वॉल्व है मैम हमारा, एंड दिस वन लाइक दिस यूनिसल्केट, एक डिप्रेशन. प्लिकेट इन टू नहीं टू साइड प्लिकेट है जो ये प्लाइकेट नहीं है गाइस, ये जस्ट ये प्लाइकेशन लाइक दिस. ओके, ये ऐसे होगा, अगर प्लाइकेशन होगा तो लाइक दिस, बट दे आर गोइंग टू बी जस्ट स्ट्रेट. ओके, ये स्ट्रेट है, देन सडन डिप्रेशन एंड देन, तो ये प्लाइकेशन नहीं हुआ ना. प्लाइकेशन वी हैव टू लाइक रिज लाइक स्ट्रक्चर. ओके, काइंड ऑफ फोल्ड लाइक स्ट्रक्चर. ओके, लेट मी रेज, यू कैन सी देन, मैम सी दिस इज क्वाइट स्ट्रेट. ओके, प्लाइकेशन अगर ये ऐसे होता, ऐसे तब होता. ओके, बट यू कैन सी दिस इज क्वाइट स्ट्रेट इन नेचर. ये स्ट्रेट है, नो मोर इरेगुलरिटीज देयर. इतने से नहीं होता ना, इतना है तो वी डोंट कॉल इट एज दी प्लाइकेशन. ओके, अंटिल इट शुड बी दैट मच. सो दिस इज क्वाइट स्ट्रेट, देन ऑल ऑफ सडन इट्स अ काइंड ऑफ डिप्रेशन एंड देन अगेन स्ट्रेट. ओके, क्लियर मलिक? मैम ओके, सो एंड मल्टीप्लाइकेट यू कैन गेट जिगजैग पैटर्न. आपको जिगजैग दिख रहा होगा. ओके, दिस इज जिगजैग, एंड यू कैन ऑल्सो कॉल इट एज दी मल्टी सल्केट, राइट? क्योंकि सल्केट भी तो है. सो नाउ दिस वन इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट हियर, पेडिकल ओपनिंग विच वी आर गोइंग टू टॉकिंग अबाउट. दिस वन इज द मोस्ट इम्पॉर्टेंट फॉर दिस, बिकॉज वी गेट ओनली इन ब्रैकियोपोड. दिस काइंड ऑफ द फीचर इज द यूनिक वन विच ओनली इन द ब्रैकियोपोड. सो पेडिकल हमें पता चल गया कि पेडिकल क्या है. लॉन्ग स्टॉक लाइक स्ट्रक्चर है जो वेंट्रल वॉल से निकलता है, वो अटैच होता है सरफेस पे. ओके, ये सपोज दिस इज सरफेस, अटैच होता है. तो अब इस ओपनिंग में कितने टाइप की ओपनिंग है? ओके, सो नाउ वी सी ओपनिंग, ओपनिंग के टाइप. तो फर्स्ट वन इज द डेल्थीरियम, सेकेंड वन इज द फोरामेन. ओके, एंड द थर्ड वन इज द डेल्थीडियम. ओके, दिस वन इज द थर्ड वन, एंड फोर्थ वन इज द सीडो डेल्थीडियम. ओके, जस्ट राइट डाउन दिस पॉइंट. ओके, डेल्थ सीडो, सीडो मीन्स फॉल्स होता है, सीडो फॉल्स. ओके, सो फॉल्स डेल्थीडियम. सो लेट सी ये क्या क्या है. व्हेन द पेडिकल ओपनिंग इज ट्रायंगुलर इज शेप इज नोन एज डेल्थीरियम. बिल्कुल इजी, कोई भी अगर यहाँ से सपोज दिस इज ब्रैकियोपोड और ये जो हमारा पेडिकल वॉल्व है ये ट्रायंगुलर शेप में. ओके, तो उनको हम बोलेंगे जस्ट सिंपल डेल्थीरियम, राइट? इफ अगेन बाइवॉल्व ब्रैकियोपोड इज देयर. ओके, अगेन ब्रैकियोपोड का ये पेडिकल वॉल्व है,
एंड नाउ पेडिकल ओपनिंग इज राउंड शेप, राउंडेड शेप, और यू कैन कॉल इट द सर्कुलर. ओके, सर्कुलर. सो दिस सर्कुलर इज नोन एज फोरामेन, एफ ओ आर ए एम ई एन, फोरामेन, और यू कैन कॉल इट इज द पेडिकल फोरामेन. ओके, बोथ आर द सेम थिंग. ओके, जस्ट अगर ये ट्राइंगुलर है तो डेल्थीरियम, और अगर सर्कुलर है तो फोरामेन. ओके, बट वॉट इज डेल्थीरियम? When the delphinium is covered by two plate, okay, just you can see this is triangular one which is called as the delphinium. When it's covered or closed by two plate, or ये कैसे plate है? This is the calcareous plate, okay? Calcareous plate which is made from the calcite, okay? Calcareous plate. So you can see ये जो हमारा delphinium है, now they are closed by two plate, एक plate. And this is second plate, okay? First and second plate. अगर ये दो प्लेट से क्लोज हो जाए तो इट इज कॉल्ड एज द डेल्थीडियम. सो दिस वन इज द डेल्थीडियम. एंड नाउ बट वेन दिस डेल्थीडियम, अब सी डेल्थीडियम, डेल्थीडियम में कोई प्लेट नहीं है. सी अगर ये कोई प्लेट नहीं है इसमें, अगर इसमें कोई एक प्लेट है, इफ देयर इज द वन प्लेट और सिंगल प्लेट इज देयर, so this one is called as the pseudo delphinium. Okay, just single plate is there and this single calcareous plate. Agar ye triangular mein do plate hai aise aur aise, so it is called as the delphinium. If single plate is there, it called as the pseudo delphinium. If there is no plate, just a triangular shape is there, this is known as delphinium. If the shape is circular, it known as the foramen. Okay, you can see this is the foramen, just circular one. This one is the foramen and this one is the just singular plate is there, one plate is missing actually. Okay, just single, so it will be pseudo delphinium, but here this is delphinium which is having two plate. Clear? And ye form kaise hue, suppose agar ye delphinium tha जो दो प्लेट से कवर था. ओके, एंड यही है यहाँ का पोजीशन. सपोज ये हमारा डेल्थीरियम है, दो प्लेट से कवर है, बट व्हाट हैपन, यहाँ से कोई पेडिकल ग्रोथ हो रहा है और वो सरफेस पे अटैच होना चाहता है, तो इट विल क्रिएट अ सर्कुलर होल. फिर ये सर्कुलर होल क्रिएट करेगा जहां से वो पेडिकल वॉल निकलेगा. ओके, एंड नाउ दे आर गोइंग टू अटैच विद द सर्फेस, सो दैट सर्कुलर एरिया इज कॉल्ड एज द फोरामेन. Clear, guys? If you want yes, to ma'am. Repeat, I can repeat also. Clear? Pseudo मतलब एक होगा, डेल्थीडियम में दो प्लेट होंगे, और फोरामेन में जस्ट सर्कुलर होल है, एंड डेल्थीडियम में ट्राइंगुलर शेप है. ओके, जस्ट ट्राइंगुलर ओपनिंग है जस्ट, और वो ओपनिंग किसके लिए? पेडिकल वॉल्व के लिए. पेडिकल हम जान गए कि एक रॉड लाइक स्ट्रक्चर है जो सरफेस पर अटैच होता है, बहुत इजी है. ओके, सो दिस इज, दिस वन इज द फ्रॉम द पीसीजन एक्चुअली, दिस सेम थिंग. एग्जांपल इफ यू वांट टू राइट, यू कैन राइट द एग्जांपल रिंकोनेला. ओके, रिंकोनेला, this one is example of the delphinium. Okay, delphinium, delphinium mein kya do plate hai, to rinconella having two plates. Okay, two plates, two calcareous plates, this one. Okay, to example hai delphinium ka hamara rinconella, and foramens ka, and this one is the another thing from here. Okay, delphinium ka example डीसीना. ओके, डीसीना, दिस इज फॉर एग्जाम्पल ऑफ द डेल्थीरियम, डेल्थीरियम विच इज हैविंग ट्राइंगुलर शेप. ओके, जस्ट ट्राइंगुलर शेप ओपनिंग, एंड ऑल्सो ऑरिथिस. ओके, ऑरिथिस, सो दीज आर द एग्जाम्पल
एंड यू कैन सी इन दिस इमेज, दिस वन इज हाउ इट इज अटैच विद द पेडिकल, बट इन दिस वन इज द मोस्ट रिसेंट वन, ओके, मोस्ट रिसेंट. बट इन द प्रिमिटिव टाइम, बहुत पहले पास्ट में, दे आर नॉट हैविंग पेडिकल लाइक स्ट्रक्चर, दे आर जस्ट स्टिक टू द सर्फेस. ये अपना ही जो सेल है ना, जो इनका पेडिकल वॉल्व है, दे आर गोइंग टू अटैच विद द सबस्ट्रेटम, जस्ट अटैच थे. पर फिर कुछ टाइम बाद क्या हुआ, वी कैन सी दे आर गोइंग टू अटैच विद द स्पाइन्स, सी दे आर गोइंग टू अटैच विद द स्पाइन्स. बट अब फ्यू लाइक प्रेजेंट टाइम में दे हैविंग वन रॉड लाइक स्ट्रक्चर विच इज नोन एज पेडिकल, नाउ दे आर गोइंग टू अटैच विद दिस पेडिकल वॉल्व. ओके, सो सी कितने वेरिएशन आए हैं. क्लियर गाइस? यस मैम, यस मैम। ओके, ओके, ओके. सो लेट सी डिफरेंस बिटवीन बाइवॉल्व एंड ब्रैकियोवॉल्व, विच इज वेरी मच इंपॉर्टेंट. व्हाट यू सी इन दिस इमेज, यू कैन सी दिस टू वॉल्व, वॉल्व वन वॉल्व टू आर इक्विवॉल्व, इक्विवॉल्व, ओके. बट इन दिस ब्रैकियोपोड दे आर नॉट इन इक्वल, ओके. सो दीज आर इन इक्विवॉल्व. एंड वॉट नेक्स्ट, इफ वी डिवाइड फ्रॉम दिस सेंटर, दिस इज हिंज लाइन, यहाँ से हिंज है जहां से दो वॉल्व आर गोइंग टू अटैच. इफ यू डिवाइड फ्रॉम दिस सेंटर, दिस इज बाइलेटरल सिमेट्री, ओके. तो दीज टू वॉल्व आर गोइंग टू सेपरेट, ओके. सो दे आर इन इक्विलेटरल एंड दीज आर द इक्विलेटरल, ओके. जस्ट अपोजिट, अगर इक्विवॉल्व है तो इन इक्विलेटरल होगा, इन इक्विवॉल्व है तो इक्विलेटरल होगा, ओके. इक्विलेटरल, व्हाई वी कॉल इट इन इक्विलेटरल, अगर सपोज अब ये बाइवॉल्व क्लोज है, ओके, फ्रॉम ऐसे था राइट, दिस वन इज द अम्बो एंड दिस वन इज द एंटीरियर साइड, एंड सपोज दिस इज द पोस्टीरियर साइड, ओके, पोस्टीरियर एंटीरियर, जहां अम्बो पॉइंटिंग करता है, दिस विल बी एंटीरियर साइड. बट वॉट हैपन इफ वी ड्रॉ अ लाइन, ओके, यहां से अगर लाइन ड्रॉ करेंगे सिमेट्री के लिए, तो वी विल गेट टू डिफरेंट, ओके. दिस विल बी नॉट मिरर इमेज ऑफ दिस, तो ये मिरर इमेज नहीं है, दैट्स वाई वी कॉल इट एज द इनइक्विलेटरल. ये अगर इक्वल बीच में से, अगर वी आर लेटरली कटिंग फ्रॉम दिस एरिया, वी डोंट गेट मिरर इमेज, ओके. बट इन केस ऑफ दिस ब्रैकियोपोड, दिस इज ब्रैकियोपोड, अगर इनको सेंटर से डिवाइड करेंगे लेटरली, इफ वी आर डिवाइड फ्रॉम द लेटरली, वी गेट मिरर इमेज, ओके. दैट्स व्हाई वी कॉल्ड एज द इक्विलेटरल. क्लियर? अगर इसको क्लोज करके, नॉट लाइक दिस, अगर ऐसे क्लोज करेंगे तो दिस विल बी नॉट वर्किंग, वी क्लोज्ड वन, अगर इसको हम काटेंगे तो वी विल डोंट गेट मिरर प्लेन. सो दैट्स व्हाई इन बाइवॉल्व वी गेट इक्विवॉल्व एंड इन इक्विलेटरल, इन ब्रैकियोपोड वी गेट इक्वल इन इक्वल वॉल, बिकॉज वेंट्रल वॉल इज क्वाइट लार्जर एज कम्पेयर टू ब्रैकियल वॉल, ओके. ब्रैकियल वॉल इनसे छोटा है, अगर साइड इमेज देखेंगे तो वी विल गेट लाइक दिस, दिस यहाँ से पेडिकल निकला है एंड दिस वन इज द ब्रैकियल वॉल. तो ये वॉल्व तो आपको ऐसे ही देख के समझ में आ गया कि वॉल्व की साइज दे आर नॉट गोइंग टू सेम, राइट, वन वॉल्व इज बिगर देन अनदर. तो पहले ये इन वॉल्व हो गया, नॉट इक्वल इन नेचर, ओके, नॉट इक्वल, एंड नाउ बट दे आर गोइंग टू बी इक्विलेटरल, अगर क्योंकि बीच से अगर हम कटिंग करेंगे तो वी विल गेट टू मिरर इमेज, राइट. क्लियर? सो दिस विल बी द मेन डिफरेंस बिटवीन ब्रैकियोपोड एंड बाइवॉल्व. Here this one is the ventral and this one is the brachial. So ventral is greater than brachial. That's why this one is not equal in shape. Okay? And yaha left and right valve are equal. Left and right valve are equal. So you can see this one is the
चार्ट आई एम टॉकिंग अबाउट कि ब्रैकियोपोड, पेलिसिपोड और बाइवॉल्व कैसे डिफ्रेंशिएट करते हैं. ओके, सो यू कैन सी दीज पॉइंट आर वेरी मच इम्पोर्टेंट. यू कैन सी दिस इज द समरी जो अभी तक हम पढ़े. यू कैन गेट एवरीथिंग हियर. ओके, दिस वन इज द समरी. सो ब्रैकियोपोड्स, द बाइवॉल्व, ईच वॉल्व इज डिफरेंट शेप एंड साइज. गॉट इट? बहुत अलग हैं दोनों. वेंट्रल एंड ब्रैकियल वॉल आर डिफरेंट हियर. बट इन द केस ऑफ बाइवॉल्व, टू वॉल्व इज देयर, दे आर इक्वल. दे आर इक्वल. लेफ्ट एंड राइट वॉल्व आर समहाउ इक्वल इन नेचर. बट द प्लेन ऑफ सिमेट्री लाई बिटवीन दिस टू वॉल्व्स आर एक्सेप्शन. दे आर बहुत एक्सेप्शन है. एज इट इन द पेक्टीन एंड ऑयस्टर, दे आर क्वाइट सिमिलर वन. बट द मोस्टली वी कांट गेट मिरर प्लेन. ओके, अगर बी से काटेंगे तो वी डोंट गेट एनी मिरर प्लेन. बट पेक्टीन, पेक्टिनॉइड ऐसा था, राइट गाइस? याद है, विच हैविंग ईयर्स, ऐसे ईयर्स थे. वी कैन गेट फ्रॉम हियर, अगर इनको बी से कट करेंगे तो वी गेट सिमेट्री. ओके, सो दिस पेक्टिन और ऑयस्टर, ऑयस्टर ऐसे थे कुछ लंबे से, तो इनको काटेंगे तो वी कैन गेट मिरर इमेज. ओके, सो नेक्स्ट पॉइंट, वॉल्व है बाइलेटरल सिमेट्री. हियर बाइलेटरल सिमेट्री एंड हियर बाइलेटरल एसिमेट्री. एसिमेट्री, ओके, रिमेंबर ए इज हियर, एसिमेट्री. एंड डेंटिशन, यस, मोस्ट इम्पॉर्टेंट डेंटिशन. यहाँ पे बहुत बाइवॉल्व का डेंटिशन वी हैव टू रिमेंबर, एग्जाम में आना ही आना है. टेक्सोडॉन, हेट्रोडॉन, ओके, ऑल दोज आर डॉन विच आर वेरी मच इम्पॉर्टेंट. एंड हियर फॉर द डेंटिशन वी गेट टू टाइप ऑफ क्लासिफिकेशन. फर्स्ट वन इज द आर्टिकुलेट एंड सेकेंड वन इज द इनआर्टिकुलेट. एंड हियर वी आर बेसिस ऑन देयर साइज, शेप और काइंड ऑफ सॉकेट. ऑन देयर बेसिस ऑफ द सॉकेट और शेप साइज ऑफ द टीथ वी गॉट. लाइक आइसोडॉन्ट में इक्वल साइज के शेप थे टीथ के, होमोडॉन्ट में आर द सेम, हेट्रोडॉन्ट में टीथ शेप साइज आर डिफरेंट. ओके, सो यहाँ पे टीथ और मसल के बेसिस पे डेंटिशन डिफरेंशिएट किया गया, मसल और टीथ एंड सॉकेट. ओके, socket, and here we are going to define on the basis of shape, size and complexity. So these are the difference between brachiopod and bivalve, ki kaise dentition ko separate kiya gaya, right? So here, in the absence of chitinous ligament, this one is not important, so leave it. So now, the many species internal calcareous coil is called brachydom. Okay, brachydom. ब्रैकेडम क्या है बेसिकली? सपोज ये हमारा वेंट्रल वॉल है, और ब्रैकेडम क्या है? लोपोफोर. उनको लोपोफोर, यू कैन कॉल इट लोपोफोर. तो ये कैसे मौजूद है, लाइक इस कैविटी में कैसे? ऑन देयर बेसिस वी कॉल एज द ब्रैकेडम. ओके, सो ब्रैकियो लोपोफोर आर बेसिकली यूज फॉर देयर फीडिंग, रेस्पिरेशन, सेम थिंग. एंड एविडेंस ऑफ द ब्रैकेडम ओनली सीन इन दिस स्पेसिमेन, broken or sliced. Okay, and pelicipoda, no internal calcareous structure apart from the animal anatomy. Okay, this one is also not important. Just you have to remember difference brachiopod and cephalopod, bivalve and bilateral symmetry, and dentition you can remember. And these are unique, like deltherium pedicle foramina, but here these are all are the missing. ये यहाँ पे आपको नहीं मिलेंगे, राइट? यहाँ पे एबाइसल नहीं मिलेगा, पेडिकल मिलेगा. बट इन द केस ऑफ पेलियोसिपोडा वी गेट बाइसल, एंड हियर वी गेट पेडिकल. एंड पेडिकल है सो वी गेट फोरआर्म्स, पेडिकल फोरामेन एंड डेल्थीरियम, डेल्थीडियम, ऑल दिस काइंड ऑफ द थिंग्स वी गेट इन द ब्रैकियोपोड्स. ओके, क्लियर? यस मैम. Okay, guys, I'm tired actually. My neck is paining right now. So I have to just shut down this class. Baki cheeje, next class mein we have to complete. Okay, almost is done. Everything is done. We have to just see this kind of. And yeah, one more thing, this one, adductor or didactor. Wahan pe kya tha? Adductor and ligament. Ligament is for what, guys? You can remember. Bivalve,
लिगामेंट फॉर द ओपनिंग, ओके ओके यस, ओपनिंग एंड एडक्टर फॉर क्लोजिंग, एंड हियर इज जस्ट अपोजिट. यहाँ पे एडक्टर इज फॉर दी ओपनिंग एंड नहीं सॉरी, एडक्टर इज फॉर क्लोजिंग एंड डाइडक्टर इज फॉर दी ओपनिंग. ओके सो वी विल सी नेक्स्ट क्लास एंड ऑर्नामेंटेशंस एंड या जस्ट फिनिश देन. एंड गाइस जस्ट प्रिपेयर फॉर द एग्जाम, ओके सॉरी आई विल टेक अ टेस्ट आफ्टर फिनिशिंग पैलेंटोलॉजी, देयर इज अ टेस्ट, ओके एक छोटा सा ओके टेस्ट होगा, यू हैव टू प्रिपेयर फॉर दिस, ओके सो आपको एग्जाम के लिए भी काफी हेल्प होगा. ओके सो थैंक यू गाइस फॉर अटेंडिंग दिस क्लास. थैंक यू मैम, थैंक यू मैम। वेलकम वेलकम वेलकम.